वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा ने पिछले माली साल में ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम का आगाज़ किया था। उस ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के तहत 9,500 ट्रैक्टर किसानों में तकसीम किए गए और हर ट्रैक्टर पर तकरीबन 10 लाख की सब्सिडी दी गई और इस तरह किसानों ने उससे भरपूर फ़ायदा उठाया। इस नए माली साल 2025-26 का बजट का ऐलान हो चुका है और इस बजट में भी काफ़ी सारी अमाउंट जो है इस स्कीम के लिए रखी गई है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा कि इसके लिए कितना बजट रखा गया है और कितने ट्रैक्टर इस साल में गवर्नमेंट तकसीम करने जा रही है और इसको कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने का तरीक़ाकार क्या है। आपने ये वीडियो एंड तक देखनी है और वीडियो को लाइक करना है और दूसरे लोगों के साथ शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। इसके अलावा आपने मज़ीद मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है, इस तरह की मज़ीद वीडियो भी आप तक पहुंचती रहेंगी। तो इस स्कीम को डिस्कस करने के लिए हमें जाना पड़ेगा कंप्यूटर स्क्रीन पर। पिछले साल की ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के तहत किसानों को 9,500 ट्रैक्टर जो है वो तकसीम किए गए और हर ट्रैक्टर पर 10 लाख की सब्सिडी दी गई जो कि गवर्नमेंट ने अपने बजट से अदा की। और इस ट्रैक्टर स्कीम में जो ट्रैक्टर शामिल थे वो थे 50 हॉर्स पावर से लेकर 85 हॉर्स पावर तक, और उसमें जो आपके मैन्युफैक्चरर थे, जो कंपनियां शामिल थीं, उसमें मैसी फर्गूसन था, न्यू हॉलैंड, अलगाज़ी ट्रैक्टर वगैरह शामिल थे जी। ये ट्रैक्टर आप जो थे इसको अप्लाई करने के लिए आपके पास 1 एकड़ से लेकर 50 एकड़ तक ज़मीन, एग्रीकल्चरल ज़मीन जो है वो होना ज़रूरी है। आप 1 एकड़ से लेकर 50 एकड़ तक के मालिक हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास 1 एकड़ भी ज़राई ज़मीन मौजूद है, आप 1 एकड़ ज़राई ज़मीन के भी मालिक हैं, तो आप इस ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के अप्लाई करने के अहल हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन जो है फॉर्म फिल करना पड़ता है। इसके अलावा जो इस साल माली साल में जो है जिसका लिंक जो है वो ये मौजूद है इसमें भी, और मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। तो उसके लिए आपके सामने ये वाला पेज ओपन होगा, इसमें आप अपना सारा डाटा जो होगा रिक्वायर्ड वो फिल करेंगे। उसके बाद आप जो है आपको इस पोर्टल पर आकर आप अपना फॉर्म फिल करेंगे। उसके बाद आपको कुरानदाजी के ज़रिए बताया जाएगा कि आप इस ट्रैक्टर लेने के अहल हैं या नहीं हैं। ठीक है, जो पहले रिज़ल्ट आए थे उसकी बैल्टिंग का ये रिज़ल्ट इसमें मौजूद है, लेकिन दूसरी जो अभी रजिस्ट्रेशन नई है वो अभी ओपन नहीं हुई। जैसे ही ओपन होगी आपको बता दिया जाएगा। इसके अलावा आप ख़ुद भी जो हैं वो इन टच रहेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि अब इसकी रजिस्ट्रेशन का आगाज़ हो चुका है। अब इस साल में, इस माली साल 2025-26 में जो इसका बजट रखा गया मैं आपके सामने शेयर कर सकता हूँ। एक रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 20,000 ट्रैक्टर इस माली साल में तकसीम किए जाएंगे जो कि पूरे पंजाब के किसानों के लिए होंगे। अब उसमें जो क्राइटेरिया है वो वही रहेगा, लेकिन इस दफ़ा इसको ट्रैक्टरों को 2 कैटेगरी में तकसीम किया गया है। एक कैटेगरी में 50 हॉर्स पावर से लेकर 60 हॉर्स पावर तक के ट्रैक्टर हैं, ये देखें जी, जिसमें आप और चीफ मिनिस्टर पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम है, इसका फ़ेज़ 2 का आगाज़ इस माली साल में हो जाएगा। अभी बजट चूँकि अप्रूवल के मराहिल में है, जैसे ही वो उसकी अप्रूवल हो जाएगी तो इसकी रजिस्ट्रेशन भी ओपन हो जाएगी। इसी तरह आपने ऑनलाइन आकर उसको अपना फॉर्म फिल करना है और ट्रैक्टर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस दफ़ा जो है 55 मिलियन जो है इसके लिए बजट रखा गया है। तो 10,000 ट्रैक्टर जो हैं वो दिए जाएंगे 50 से 60 हॉर्स पावर के, और जो दूसरे 10,000 होंगे वो दिए जाएंगे 60 हॉर्स पावर से ऊपर के। तो इसमें जो सब्सिडी है जो 50 से 60 हॉर्स पावर में है वो इस दफ़ा 5 लाख पर ट्रैक्टर होगी, और जो इस बड़े ट्रैक्टर होंगे उनमें ये सब्सिडी 10 लाख ही होगी। दूसरा जो इसका हिस्सा होगा वो ये है
اس میں جو ہے اس کا نام دیا گیا ہے چیف منسٹر پنجاب ہائی پاور ٹریکٹر پروگرام۔ اس کے تحت اس کی کاسٹ جو ہے وہ 10,000 ملین ہے، اور ٹوٹل ٹریکٹر اس میں بھی 10,000 دیے جائیں گے، جس میں 65 ہارس پاور سے اور اس سے اوپر کے ٹریکٹر شامل ہوں گے، اور یہ سبسڈی جو ہوگی وہ 1 ملین یعنی 10 لاکھ روپے پر ٹریکٹر ہوگی۔ تو آپ نے اس کے لیے ان ٹچ رہنا ہے، جیسے ہی اس کی رجسٹریشن اوپن ہوتی ہے آپ اس اسکیم کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ پچھلی جو پہلی فیز تھی اس میں اگر کچھ لوگ رہ گئے ہیں، کچھ لوگوں نے اپلائی کیا تھا لیکن ان کا نام نہیں آیا، وہ بھی دوبارہ اپلائی کر سکتے ہیں، اور جن لوگوں کو پچھلی دفعہ پتہ نہیں چلا تو اس دفعہ وہ ایڈوانس ہی اس سے باخبر رہیں، اور جیسے ہی اس کی رجسٹریشن اوپن ہوتی ہے تو اس کے لیے اپلائی کریں۔ تو اس کے علاوہ بھی ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے، محکمہ زراعت گورنمنٹ آف پنجاب کا، اس میں پہلے بھی ایک ویڈیو میں شیئر کر چکا ہوں کہ اس میں ایک تو چیف منسٹر پنجاب کسان کارڈ جو پچھلے مالی سال میں موجود تھا، اس کے لیے بھی بجٹ رکھا گیا ہے، وہ بھی چلتا رہے گا، اور اس کے علاوہ بھی جو ہیں کچھ نئے پروگرام شروع کیے جا رہے ہیں، جس میں انٹرنشپ ہے گریجویٹس جو فریش ہوتے ہیں ان کے لیے، اور اس کے علاوہ جو ہے چیف منسٹر پروگرام فار سولرائزیشن آف ایگریکلچر ٹیوبل، یہ پچھلی دفعہ بھی تھا تو اس کا بھی جو ہے آگے کنٹینیو رہے گا، جو کہ آپ کے اپنے جو زرعی ٹیوبل ہیں ان کو آپ سولر سسٹم پہ جو ہے کنورٹ کر سکتے ہیں، تو اس کے لیے بھی بجٹ رکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ٹرانسفارمیشن آف ایگریکلچر ان پوٹوہار کا علاقہ جو ہے خصوصی طور پر وہاں پہ جو ہے ایگریکلچر زمین کو ایگریکلچر کے قابل بنانے کے لیے بھی بجٹ رکھا گیا ہے، اور اس پروگرام کا بھی آغاز کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے اس پروگرام یعنی اس بجٹ میں، اس سال کے بجٹ میں چیف منسٹر پروگرام فار واٹر ایفیشینٹ ایگریکلچر، یعنی جس میں جو ہیں نالے وغیرہ بنانے کے لیے بھی بجٹ ہے، نئے نالے وغیرہ بھی بنائے جائیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے جو مختلف قسم کے ٹیوبویل یا جہاں پہ پانی کی ترسیل نہیں ہے وہاں پر پانی پہنچانے کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے جو ہے اس کو لائک اور شیئر کرنا ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔